हेलो फ्रेंड्स, आई एम राजीव एंड वेलकम टू MET यानी मॉडर्न एक्सपेरिमेंट एंड टेक्नोलॉजी में। सो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। हालांकि बहुत दिन बाद हम इस वीडियो को लेके आ रहे हैं, इसलिए हमको माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन ये वीडियो भी पहले की तरह बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। इस वीडियो में भी इन्फॉर्मेशन ठूस ठूस के भरी हुई है। एक्चुअली में ये वीडियो जो पहले वीडियो हमने बनाया था उसका ही रिवर्स कंटेंट है। पहले वीडियो में हमने बताया था कि कैसे हम एक ही डिटेक्टर से दो आरआई को कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में हम दिखाएंगे कि कैसे हम दो डिटेक्टर से एक आरआई को कनेक्ट नहीं कर सकते। क्यों हम दो डिटेक्टर से एक आरआई को कनेक्ट नहीं कर सकते, क्यों ये पॉसिबल नहीं है, उसके ऊपर हम पूरे डिटेल्स में बताएंगे इस वीडियो के अंदर। तो प्लीज़ अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और पुराने हो हमको फॉलो करते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और लाइक कर देना। और अगर कहीं भी कोई भी कन्फ्यूज़न है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर दो डिटेक्टर का डायग्राम देख रहे हैं, मतलब कनेक्शन दिखा रहे हैं हम। दो डिटेक्टर का जो टर्मिनल पॉइंट से पहले वो हम डिस्क्राइब कर देते हैं। ये डिटेक्टर नंबर 1 है, डिटेक्टर नंबर 2 है। आप लोग यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक प्लस साइन दिया हुआ है, एक माइनस साइन दिया हुआ है। इसका मतलब है कोई और डिटेक्टर से जो पॉजिटिव और जो नेगेटिव टर्मिनल वाले वायर आ रहे हैं उसका ये कनेक्शन किया जा सकता है। ये पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है। उसके साथ ये -R जो दिखाई दे रहा है, ये बेसिकली हमने यहाँ पर -R दिखाया है ये RI के लिए। ये एक्चुअली एप्लो सीरीज के एक डिटेक्टर के जैसा है। तो इधर हमने -R दिखाया है कि RI के माइनस टर्मिनल के लिए। और जो ये E है, ई इस पर सील्डिंग, मतलब ये जो है ये आर्थिंग और या फिर जो सील्डिंग वायर होता है उसके लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर प्लस है, और प्लस पे कहाँ से वायर आ रहा है, कनेक्शन आ रहा है कोई और डिटेक्टर या डिवाइस है या फिर पैनल है, जहाँ से यहाँ पर ये प्लस जो टर्मिनल पे जो पॉजिटिव वायर आ रहा है, ठीक है। उसके साथ साथ ये नेगेटिव वायर आ रहा है उसी जगह से, कोई और डिटेक्टर हो या फिर डिवाइस हो, उधर से ये नेगेटिव वायर आ रहा है, ठीक है। अब ये सीधे किधर जा रहा है, जो नेक्स्ट डिवाइस है, मतलब हमारे डिवाइस नंबर 2 पे जा रहा है, ठीक है। जैसे प्लस वाला टर्मिनल से जो वायर निकल रहा है वो प्लस पे जा रहा है, जो माइनस वाला वायर निकल रहा है तो माइनस पे जा रहा है, माइनस वाला टर्मिनल, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये एक लूप वाइज कनेक्टेड होता जा रहा है, ठीक है। अब देखो तो अब हमें क्या है, आरआई का कनेक्शन करना है। तो ये वाला जो है, ये नीचे वाला बॉक्स, ये है हमारा आरआई। ओके, आरआई मतलब रिस्पॉन्स इंडिकेटर। तो इसका जो प्रैक्टिकली कैसे कनेक्शन किया जाता है, इसका एक डिटेल्स वीडियो हमने पहले बार ही अपलोड कर दिया था। तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, और यहाँ पर आई बटन में भी आप क्लिक करो तो भी वो देख सकते हो आप, ठीक है। अब हम आते हैं कि फिर भी हम यहाँ पर डायग्राम में आपको दिखा देते हैं, तो आपको नेक्स्ट वाले जो टॉपिक है उसको समझने में बहुत आसानी होगी। तो हमको यहाँ पर कैसे आरआई का कनेक्शन करना है। देखो, सिंपल जो पॉजिटिव वायर है वो पॉजिटिव वायर हम कहाँ पे दे देते हैं, आरआई पे दे देते हैं, आरआई के प्लस वाले टर्मिनल पे, ओके। और जो आरआई का नेगेटिव वाला टर्मिनल होता है वो क्या, कहाँ से हम देते हैं, आरआई का ये -R वाला टर्मिनल से सीधे लेके हम यहाँ पर माइनस पे दे देते हैं। देखो, आरआई का जो कनेक्शन होता है ना, आरआई का जो टर्मिनल होता है प्लस और माइनस, ये क्या होता है कि ये सेम रहता है। मतलब ये आपको और भी आरआई में यही देखने को मिलेगा, कोई भी कंपनी का आरआई आप ले लो, ठीक है। लेकिन जो डिटेक्टर होता है तो डिटेक्टर में इसका कनेक्शन बदल सकता है, मतलब डिटेक्टर में बदल सकता है, लेकिन फिर भी डिटेक्टर से आपको सिर्फ एक प्लस और एक माइनस ही लेना है, ठीक है, आरआई के लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से डिटेक्टर में, कोई डिटेक्टर में 3 कनेक्शन रहते हैं, ठीक है, कुछ डिटेक्टर में 5 को टर्मिनल रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से किया जा सकता है, इस तरीके से होता है। लेकिन बेसिक जो फंडा है, एक प्लस होगा आरआई के लिए और एक डेडिकेटेड में माइनस होगा आरआई के लिए जो आ रहा है, ठीक है। अब इसका मैं बार बार कह रहा हूँ, इसका प्रैक्टिकल वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब ये सिमेट्रिक डायग्राम है, सिंपल एक डायग्राम के थ्रू आपको समझा रहे हैं। तो इस तरीके से हमने क्या कर दिया, आरआई का कनेक्शन कर दिया। अब अगर आप यहाँ पर दो आरआई करना चाहते हैं, मतलब एक ही डिटेक्टर से, समझ लीजिए एक नंबर से और एक आरआई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर और एक आरआई करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप दो टर्मिनल होता है, प्लस होता है, माइनस होता है जैसे, तो आप सिंपली इधर से जो कनेक्शन वाला जो वायर आ रहा है तो इसको ही आप पैरेलल कर देते हैं। इसके पैरेलल मतलब ये जो प्लस है इसका पैरेलल करके इधर आके ऐड कर दीजिए, ये जो माइनस है इसका पैरेलल ये सीधे ले आके इधर आके तो माइनस में ऐड कर दीजिए। तो ये क्या हो जाता है, आपका मतलब तो ये आपका बेसिकली हम लोग कनेक्शन
कर सकते हैं एक ही डिटेक्टर से 2 आरआई का, जिसका प्रैक्टिकल वीडियो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। ठीक है, अब हमारे जो नेक्स्ट पॉइंट ऑफ व्यू है, जो नेक्स्ट पॉइंट है, वो नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि आपको इन दोनों डिटेक्टर से एक आरआई को कनेक्शन करना है। अब समझ रहे हो, मतलब हमारे जो डिटेक्टर नंबर 1 है, इस डिटेक्टर नंबर 1 के साथ 1 से भी आरआई का कनेक्शन करना है, डिटेक्टर नंबर 2 से भी आरआई का कनेक्शन करना है, वो भी यही सेम आरआई का, इसी आरआई का कनेक्शन करना है इन दोनों डिटेक्टर से, इनसे और इनसे, इन दोनों डिटेक्टर से हमें इसी आरआई का कनेक्शन करना है। अब क्या ये पॉसिबल है? तो यही क्वेश्चन है कि ये सच में क्या पॉसिबल है? मेरे हिसाब से दो डिटेक्टर से आरआई को कनेक्शन करना, एक साथ इस आरआई को कनेक्शन करना पॉसिबल नहीं है। मतलब कोई भी टेक्नोलॉजी हो जाए, शायद अभी नया कुछ टेक्नोलॉजी शायद निकले या फिर बाद में निकलेगा, तो उसमें शायद किया जा सकता है, मुझे नहीं मालूम। लेकिन मैंने आज तक जितने भी डिवाइस में काम किया है, उतने डिवाइस के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, कभी भी आप दोनों डिटेक्टर से एक सिंपल आरआई, एक आरआई को कभी कनेक्शन नहीं कर सकते। क्योंकि अब मैं आपको सिर्फ एक बेसिक लॉजिक दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हो ना, अब यहाँ पर देखो 1 नंबर और 2 नंबर डिटेक्टर से आपको क्या है, इस आरआई को जब कनेक्शन करना है, तब आप क्या, आरआई में फंडा क्या होता है, फंडा ये होता है कि आपको ये प्लस वायर है, ये माइनस वायर है, इसमें कंटिन्यूसली आरआई में आप देखोगे तो कंटिन्यूसली एक वोल्टेज आ रहा है। ठीक है, अब क्या होता है कि ये जब भी ये एनर्जाइज्ड हो जाता है, मतलब एक साथ समझ लो ये एनर्जाइज्ड हो गया, तो ये मतलब ये वाला स्मोक डिटेक्टर, जो 1 नंबर वाला स्मोक डिटेक्टर है, ये स्मोक डिटेक्टर एनर्जाइज्ड हो गया। तो ये क्या करता है, एक सिग्नल जो होता है, वो एक सिग्नल जनरेट करता है, एक सिग्नल भेज रहा है इस आरआई के ऊपर। ठीक है, मतलब ये जो आरआई दिया हुआ है, आरआई के ऊपर एक सिग्नल जनरेट कर रहा है, मतलब सिग्नल भेजा है। तो क्या होता है कि जो आरआई का जो स्विच है, मतलब आरआई का जो लैंप एलईडी है, वो क्या होता है, नॉर्मली ब्लिंकिंग करता रहता है। अब आप देखेंगे ना, ये नॉर्मली क्या होता है कि ब्लिंकिंग कर रहा होता है। तो जब भी इसका सिग्नल, ये जो सिग्नल भेज रहा है आरआई इसमें, ठीक है, जो डिटेक्टर एनर्जाइज्ड हुआ है उसके साथ कनेक्टेड आरआई में जब भी ये सिग्नल भेज रहा है, तब क्या हो जाता है, तब भी आरआई एनर्जाइज्ड हो जाता है। मतलब तब भी आरआई का जो ब्लिंकिंग होता है, जो एलईडी में जो ब्लिंकिंग होता है, वो स्टॉप हो जाता है और आरआई कंटिन्यूसली लाइट दे देते हैं। मतलब आरआई का जो लाइट होता है वो स्टिल हो जाता है, वो रेड कलर का जो लाइट होता है ना, वो एकदम स्टिल हो जाता है। कभी कभी कुछ कुछ आरआई में भी देखोगे कि ग्रीन कलर का लाइट ब्लिंक कर रहा है, तो जब भी फायर हो जाता है तो वो रेड कलर का लाइट जो मतलब रेड कलर का जो एलईडी होता है, वो लैंप ब्लो होके स्टिल हो जाता है। ठीक है, तो इसी तरीके से आरआई भी स्टिल हो जाता है। ओके, लेकिन अब अगर दो डिटेक्टर के कनेक्शन आप एक साथ करोगे, अब देखो क्या हो रहा है, दो डिटेक्टर, अभी आरआई में तो कोई अलग सा पॉइंट है नहीं, ठीक है, कोई भी अलग सा पॉइंट नहीं है। तो अभी आप इधर से एक कनेक्शन ले लो डिटेक्टर नंबर, स्मोक डिटेक्टर नंबर 2 से, तो इसका प्लस ले आके इधर पे ज्वाइन कर दो। ठीक है, अब इसका पॉइंट ले आके जब इधर पे ज्वाइन कर रहे हो, और जो माइनस है आर माइनस, इसका पॉइंट भी इधर से ले आओ और ले आके इधर ज्वाइन कर दो। तो क्या हो रहा है देखो, ये जो माइनस का कनेक्शन है, मतलब माइनस आर का जो कनेक्शन है, यहाँ से एक वोल्टेज, तो ऑब्वियसली ये डीसी पावर है, तो यहाँ पर एक वोल्टेज तो ये जनरेट हो रहा है। मतलब तो इधर का जो पावर है, ये पावर सीधे माइनस पे आ रहा है, और इधर का भी जो माइनस से जो पावर आना मतलब जो होता है, इधर का भी माइनस से, तो ये भी इधर आ रहा है। तो ये डिटेक्टर और बेसिकली जो ये माइनस पॉइंट पे, तो ये आरआई में मेल फंक्शनिंग ज़रूर करेगा। उसके साथ साथ इस डिटेक्टर पे भी मेल फंक्शनिंग आ जाएगा, और कुछ भी हो सकता है। मतलब ये आरआई मतलब जो पूरा आरआई का जो सर्किट है, वो सर्किट भी जल सकती है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकता है। और भी कुछ जो देखो, जैसे समझ लीजिए अब कुछ नहीं भी हो रहा है, ठीक है, जैसे ये बेसिकली होगा ही, क्योंकि ये माइनस आर आर है और यहाँ पर भी माइनस है। तो आप सिंपली अब देखो, दोनों बैटरी से एक, मतलब ये कभी घर में ट्राई मत करना है, या फिर कोई भी किसी भी जगह पे ट्राई मत करो, लेकिन फिर भी दो बैटरी के, एक पॉजिटिव टर्मिनल एक नेगेटिव टर्मिनल है, तो दो बैटरी से दो बैटरी को अगर हम वायर से कनेक्ट कर देते हैं, एक को पॉजिटिव से एक को पॉजिटिव से, और दो बैटरी से जो पॉजिटिव, या फिर दो बैटरी से जो नेगेटिव वायर आ रहा है, कनेक्टेड है, उन नेगेटिव वायर को अगर एक साथ हम ज्वाइन कर देते हैं, तो क्या होता है, फ्लश होता है या नहीं होता है? तो एक फ्लश हो जाता है। तो यही इधर आरआई पे भी ये होगा। तो आरआई पे भी जैसे ये होगा, तो ये क्या होता है,
कि आपका आरआई काम नहीं कर रहा है, काम नहीं करेगा, या फिर इसका जो सर्किट है वो ख़त्म हो सकता है, या फिर जो डिटेक्टर का जो सर्किट है वो भी ख़त्म हो सकता है। मतलब ये एक्चुअल में ये मेल फंक्शनिंग करेगा और ये सही नहीं होगा, तो आपका इस ये प्रोसेस काम नहीं कर सकता। मतलब इस तरीके से अगर कोई तो ये प्रोसेस काम नहीं कर सकता, क्योंकि आरआई में देखो सिर्फ दो ही पॉइंट होता है, एक प्लस होता है और एक माइनस होता है, ठीक है ना। तो ये काम नहीं कर सकता। अब दूसरे और एक बात आ जाता है कि जब देखो जो सिग्नल हम अगर पैरेलल होता है तो क्या होता है कि सिग्नल वाया कट जाता है। मतलब अगर पैरेलली सर्किट में आप सिंपल देखो, इधर से अगर ये स्मोक दे देता है, मतलब एक नंबर वाले डिटेक्टर को स्मोक फिर से स्मोक हो जाता है, तो क्या होता है कि ये एक सिग्नल तो भेज रहा है आरआई पे, और वही सिग्नल लौट के सीधे कहाँ पे जाएगा, वही सिग्नल लौट के सीधे आप देखो ये डिटेक्टर नंबर 2 पे चला जा रहा है, ठीक है ना। तो ये क्या होगा, फिर से ये मेल फंक्शनिंग करेगा। तो इसी वजह से आप कभी भी एक मतलब अभी दो डिटेक्टर से एक आरआई का कनेक्शन नहीं कर सकते। हाँ, एक आरआई से आप दो डिटेक्टर का कनेक्शन कर सकते हैं पैरेलली। अब दो डिटेक्टर से एक आरआई पर नहीं कर सकते, लेकिन एक डिटेक्टर से दो आरआई पे ऑब्वियसली कर सकते हैं। आप पैरेलली कनेक्शन कर दीजिए तो वो काम करेगा। और कैसे काम करता है मैंने वो आपको पहले वीडियो पे दिखाया है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, शायद थोड़ा सा बोरिंग भी लग सकता है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को समझें और वीडियो को पूरा देखें। अगर मैं कहीं भी गलत बोला हूँ या फिर मेरा कॉन्सेप्ट में कुछ भी गलती है तो प्लीज़ यार कमेंट पे बता दो कि हाँ यार तुमने ये गलती बोला है, तो मैं सुधर लूँगा। क्योंकि हर व्यक्ति सब कुछ नहीं जानता है। हमने जितने भी काम किया है, मेरा जो एक्सपीरियंस है मैं वो इस एक्सपीरियंस के बेसिक्स पे आप लोगों को बता रहा हूँ। और अगर आपने कोई और एक्सपीरियंस है आपके पास, या फिर आपको कुछ और भी जानकारी है, तो प्लीज़ मुझको बताइएगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप देख रहे हो कि कितने डिटेल्स में हम लोगों को समझाते हैं। और यहाँ पर जो भी कंटेंट है ना वो यूनिक होता है, बहुत बढ़िया बढ़िया कंटेंट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिल जाएगा। आप चाहे तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए फायर अलार्म का, तो जितने सारे फायर अलार्म का वीडियोस है, तो आप कोई किसी भी चैनल पे जाइए, इतने सारे फायर अलार्म रिलेटेड वीडियोस इतने डिटेल में आपको नहीं मिलेगा। तो प्लीज़ यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो नए हो, और पुराने हो तो प्लीज़ यार बहुत दिन बाद ये वीडियो आया है तो प्लीज़ शेयर और लाइक कर दो, लाइक करके मुझे प्लीज़ सपोर्ट करो। तो चलिए भाई, आज के लिए इतना ही। और हाँ, इस महीने में और इस महीने के अंत में, मतलब इस साल में बहुत ज़्यादा सरप्राइज वेट कर रहा है, और बहुत ऐसे कुछ ऐसे वैल्यूएबल चीज़ आपको इस चैनल में देखने को मिलेगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दो और सब्सक्राइब कर दो नए हो तो, और प्लीज़ हमारे साथ बने रहो। और तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आप सभी से फिर से मुलाकात होगी हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।